क्या आपने कभी अपनी बिल्ली को रोते हुए देखा है? बिल्लियां इंसानों की तरह आंसू बहाकर नहीं रोती। बिल्ली के आंसू सिर्फ आंख को साफ रखने के लिए निकलते हैं। ये गम या दर्द की वजह से नहीं आते। यानी अगर आपकी बिल्ली की आंखों से पानी बह रहा है तो वो रो नहीं रही होती, बल्कि उसकी आंख में एलर्जी, धूल कचरा या कोई आंख की बीमारी हो सकती है। जब बिल्ली सच में दुखी होती है या अकेला महसूस करती है तो वो आंसू नहीं बहाती, बल्कि उसकी आवाज बदलने लगती है और वो बहुत जोर जोर से म्याऊं करने लगती है। कभी कभी वो किसी कोने में जाकर छुप जाती है और खाना पीना भी छोड़ देती है। यही उसका असली रोना होता है। बहुत सी पालतू बिल्लियां अपने मालिक के टाइम